अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है पुदीना, सौंफ और अदरक का कहवा। जैसे सर्दियों का आगाज़ होता है तो छोटे बड़े सब जुकाम, खांसी, गले की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। तो इन बीमारियों में कहवे को यूज़ करके काफ़ी हद तक इन बीमारियों से बचा जा सकता है। इससे पहले कि मैं रेसिपी स्टार्ट करूँ, आप लोगों ने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। कहवे के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो कुछ इस तरह से हैं। चीनी 1 टेबल स्पून, 3 अदद इलायची, आधा लेमन, हाफ टी स्पून अदरक और हाफ टी स्पून सौंफ, पुदीने की चंद पत्तियाँ। पानी मैंने 3 कप लिया है। 1 कप इसको पकाने में खुश्क हो जाएगा और 2 कप कहवा रह जाएगा। इलायची को मैंने थोड़ा सा कूट लिया था। सारी चीज़ें इसमें शामिल करके हम इसको तकरीबन 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। लेमन का रस सबसे आखिर में ऐड करेंगे। कहवे को मैंने तकरीबन 4 मिनट पका लिया है। पानी का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हाफ टी स्पून लेमन जूस डालूंगी। उसके बाद मैं इसको छान कर कप में निकाल लूंगी। हमारा कहवा रेडी हो चुका है। आप चाहें तो शुगर की जगह हनी भी यूज़ कर सकते हैं। खुद भी पिएं, अपने बच्चों को भी पिलाएं।